कैसे हैं आप लोग? आज की वीडियो में हम लोग करने वाले इंडियन बाइक ड्राइविंग 3D और ये मेरा पहला आवाज़ के साथ वीडियो है। पहला तो नहीं, लेकिन इसमें मैं इस गेम के साथ पहला आवाज़ वाला वीडियो। और चलो शुरू होती बहुत सारी आवाज़। ओके, चढ़ता है ऐसे बड़े अजीब तरीके से है ये। मैं आपको कुछ दिखाता हूँ। चलो वैसे फॉर्च्यूनर मुझे बहुत लगती है, बहुत गंदी। तो हम लोग लेंगे ड्रोन बाइक। बस तेरी क्या सर्च हो गया, ये कुत्ता सर्च कर गया भाई। कुत्ता और जमीन में चला गया वो। 1-0 लगाना भूल गया भाई। ड्रोन बाइक ले ली गाइस। मुझे एक चीज़ देखनी थी गाइस, ये बढ़िया नहीं लगी, ये उतनी बढ़िया नहीं है। मैं लाऊंगा एक बहुत अच्छी बढ़िया बाइक, इससे अच्छी लगेगी वो आपको। क्या भी उसके जो भी है समझ लो गाइस। आगे भी अपनी गोस्ट राइडर बाइक। सबसे पहले तो मुझे फॉर्च्यूनर अच्छी नहीं लगती। ये गाइस धूम धड़का। वो द भाई मैं कहाँ जाके पड़ा। चलो ये सब छोड़ो आप लोग। हम निकलते हैं बाहर। और तेरे भाई इसको दिलवा। रास्ते में आऊंगा फट जाएगा। पुलिस स्टेशन आ गया। पुलिस स्टेशन में कोई है क्यों नहीं? भाई दरवाजा भी नहीं तोड़ सकते। आप लोग एक चीज़ नोटिस करो, इसका आगे का टायर कितना पतला है। मैं इस पहली बाइक जो रिवर्स में चलती है, इसमें आग लगती रहती है। वापस अटक गया। उतरो यहाँ से। क्या हुआ ये? अरे हम लोग घूमने दे गया था। चल गाइस, अपना कुत्ता इतनी देर से हमारे पीछे घूम रहा है, पता ही नहीं चला। चलो गाइस, अपनी गोस्ट राइडर बाइक वहाँ से तो निकल गई। भाई देखो, मैं टॉप स्पीड में भगाता हूँ, फिर देखते हैं कुत्ता हमारे पास आता है। आया? गाइस वो देखो, आपको दिख रहा होगा तो वो भगते भगते आ रहा है। वो यार हेलमेट बाद में पहने। जर्मन शेपर्ड है। धूम मचा ले।
कल हम लोग बाइक पे डांस कर रहे हैं। देखो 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 ये देखो, झुक झुक के डांस। देखो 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 क्या डांस है बढ़िया वाला। गाइस अपने ऐसे बम क्यों हिला रहा है ये? बस फट गई मैं उसके साइड से निकला। बस वो भी फट गई। चलो ये देखो गाइस क्या चलाता हूँ मैं। ये देखो क्या हैवी ड्राइविंग करता हूँ मैं। इस पेट्रोलियम पे आग नहीं लगाएंगे हम लोग। अब मैं आपको लेके चलता हूँ ट्रेन के पास। गाइस मेरी तरह फास्ट ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए। हाँ तो वापस से जिंदा हो गए। अब मैं आपको दिखाता हूँ ट्रेन में बैठ के। हम लोग इसको उड़ा सकते हैं। अबे भाई ये हमारी गोस्ट राइडर बाइक कहाँ जा रही है हमारे साथ? ट्रेन चली गई, कुछ फर्क ही नहीं पड़ा। चलो ट्रेन चली गई। मुझे समझ नहीं आ रहा गाइस मेरी ट्रेन में कोई बैठा तो है नहीं। गाइस ट्रेन बहुत हैवी होती है इसलिए रुक नहीं रही। गाइस रुक गई। मुझे निकलना है यहाँ से बाहर और यहाँ पे मुझे कोई गाड़ी स्पॉन करनी है, उसे धूम करके उड़ाऊंगा ऐसे। फिलहाल तो मैं ट्रेन ही पीछे ले जाऊंगा। चलो अपनी चीट कोड्स डायरी में छापते हैं। चलो गाइस कार अगर मेरी अभी तक चीट कोड्स वाली वीडियो नहीं देखी है तो देखो जाके, बहुत सारे चीट कोड्स मिलते हैं वहाँ पे। थार गाइस हम लोगों ने स्पॉन कर दिया। मेरे ख्याल से अपने आप ही स्पॉन हो गया। स्पॉन सॉरी ऑन स्टार्ट। ट्रेन को लेना पड़ेगा गाइस पीछे। ट्रेन जाएगी पीछे और आगे आते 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 बहुत जोर से उड़ा देगी इसको। ऐसे क्रेजी मोमेंट्स आपको देखने को मिलेंगे। अभी क्या भी सब्सक्राइब कर दो गाइस। गाइस मुझे नहीं पता कितना पीछे जाना है। गाड़ी आगे नहीं जा रही थी। चलो भाई सब आगे जा रहे हैं।
देखे भी नहीं गया था ट्रेन को। और गाइस स्पीड तो हो गई है अच्छी खासी। थार बाबू हट जाओ। ओके गाइस मैंने हॉर्न मार दिया। अब शायद आने वाली है। आई नहीं। हेलो इतना भी नहीं ले लिया था भाई ने। व्हाट द हेल थार गायब हो गई। शायद आ गया है। पीछे तो लेके भी नहीं गया था भाई मैं ट्रेन को। रोको भाई। अभी रुकेगी भी 10 घंटे पर। कमाल की बात है थार ही ज्यादा पीछे। अबे यार गई ना ऐसे बहुत मारना। सोचा जोरदार टक्कर होगी। सारा एक्सपेरिमेंट फेल हो गया। बस देखो ट्रेन आ गई। वैसे को ट्रेन ऐसा लग रहा है थार ट्रेन को खींच रही है। क्या हो गया पीछे में। उतरो गाइस सारा प्लान उल्टा धार हो जाता है यार हमारा तो। जिंदगी झंड है अपनी। चलो गाइस आपको बिल्कुल वीआर का एहसास दिलाता हूँ। गाइस वो थार कैसी लगती है अपनी। गाइस आवाज बहुत आ रही है। मैं हेडफोन लगाती हूँ। पीछे लेंगे हो जाती है किसी मेरी सारी नजरें थार पे ही हैं। गाइस मैं ट्रेन रोकने की कोशिश कर रहा हूँ। मुझे पता है लो हो गई गाइस। Oh.
so many sound. वापस भाई मेरा दिमाग खराब हो रहा है। 90 अब चीट कोड से उड़ा दो भाई, इसे यहीं से उड़ा दो। यार था अलग ही सही कर दी मैंने। भग भग के काम करो। साइड कर दी। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। अपना तो हो गया पोपट, अगली वीडियो इसी पे ही आएगी। मैंने डिस्ट्रॉइंग थार की बाई जेसीबी भी डाली थी। मिलता हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।